morning to all of you. आप सभी को good morning. And we welcome you all once again to join with us. और हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका स्वागत करते हैं. And before going into this topic, we will have a short prayer. और इस विषय में जाने से पहले एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे. Lord, we thank you and glorify your name. We thank you, Lord, that you are so good. You are a wonder-working God, a miracle-working God. We thank you that you answer our prayers and you do wondrous things in our midst, Lord. And Father, this time we ask you to open our eyes, to open our spiritual eyes to see the hidden things and the mysteries and the treasures of your word. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Now, before we begin today's topic, I want everyone to give a smile. आज का विषय शुरुआत करने के पहले मैं चाहता हूं कि आप सब मुस्कुराएं. Because today's topic is to smile or to rejoice. क्योंकि आज का विषय है मुस्कुराना या आनंद मनाना. And today's word is that God will make you smile. God will make you rejoice. और आज का वचन है कि परमेश्वर आपको आनंदित करेगा और आपको मुस्कुराना सिखाएगा. And this word you must receive it in your spirit. और यह वचन को आप अपने आत्मा में ग्रहण कीजिए. No matter what you face, no matter what is going on in your life, God will make you smile. चाहे आप जो भी परिस्थिति से क्यों ना गुजरते हो, परमेश्वर आपको मुस्कुराना सिखाएगा. God can take anything and he turn it around and he can make you rejoice. परमेश्वर कोई भी ऐसे परिस्थिति को बदल के आपको मुस्कुराना सिखा सकता है. So we will begin from Genesis chapter 17 verse 17. हम शुरुआत करेंगे उत्पत्ति की पुस्तक उसका 17 अध्याय का 17 पद से. It says, then Abraham fell upon his face and laughed and said in his heart, shall a child be born unto him that is 100 years old and shall Sarah that is 90 years old bear? तब इब्राहिम मुंह के बल गिर पड़ा और हंसा और मन ही मन में कहने लगा, क्या 100 वर्ष के पुरुष को भी संतान होगी और क्या सारा जो 90 वर्ष की है पुत्र जनेगी? So God gives a promise to Abraham that he's going to have a son. परमेश्वर इब्राहिम को एक वायदा देता है कि उसका एक पुत्र जनेगा. But Abraham laughs and also Sarah laughs because Sarah is 90 years old and Abraham is 100 years old. तो हम देखते हैं कि यहाँ इब्राहिम और सारा दोनों हंसते हैं क्योंकि इब्राहिम का वर्ष है 100 और सारा 90 वर्ष की है. And so it's impossible for them to give birth. तो जन्म देना उनके लिए तो असंभव है. And so they laugh because God's word sometimes we cannot understand it. और वे लोग हंसने लगे क्योंकि कभी कभी परमेश्वर के वचन को हम भी नहीं समझते. Because whenever a joke is made or anybody jokes, we laugh. क्योंकि जब भी कोई चुटकुला सुनाता है तो हम हंसते हैं. And sometimes God was word, it is like similar like a joke. और कभी कभी देखते हैं कि परमेश्वर का वचन भी कुछ पद जब पढ़ते हैं तो हमें एक मजाक जैसे लगता है. Because God's word is not finite inside the situation. God's word is infinite. क्योंकि परिस्थिति में परमेश्वर का वचन सीमित नहीं है, वो परिस्थिति में भी असीमित है. So what happens then is, at the same time, after a period of time, we see that almost after a year, Abraham gives birth to Isaac. तो हम देखते हैं कि कुछ समय या कुछ महीनों के बाद में या हम देखते हैं कि इसाक को जन्म देती है. Now I want to grab your attention to this word Isaac. तो इसाक की तरफ मैं चाहता हूँ आप अपना ध्यान केंद्रित करें. This word Isaac in Hebrew it's Yitzhak. और इब्रानी भाषावासी में आइज़क को इत्साक कहते हैं. And there are 4 letters in this word. और इस शब्द में 4 अक्षर है. Now every letter, as I said before, in the Hebrew language, has a number value. आज जैसे मैंने पहले भी बहुत बार कहा है कि इब्रानी में हर एक अक्षर के पीछे एक नंबर का भी कुछ मूल्य छुपा रहता है. So there are 4 letters in Isaac's name. इसाक के नाम में 4 अक्षर पाया जाता है.
द फर्स्ट लेटर इज द टेंथ लेटर. पहला अक्षर वो है दसवां अक्षर. बिकॉज अब्राहम फेस्ड 10 ट्रायल्स और टेस्ट. क्योंकि इब्राहिम के जीवन में 10 ऐसे परीक्षाएं आई. व्हेन यू काउंट अब्राहम्स टेस्ट टू रिमूव हागर, टू रिमूव इश्माइल, टू ऑफर आइजक, दे आर 10 टेस्ट्स. और हम देखते हैं कि हागर को हटाना या इश्माइल को हटाना, ऐसे इत्यादि इत्यादि जितने भी उसके परीक्षा हुए हैं उसमें 10 ऐसे परीक्षा हुई. द सेकेंड लेटर हैज द नंबर वैल्यू ऑफ द 90. और दूसरा अक्षर उसका नंबर का मूल्य है 90. बिकॉज सारा एज वॉज 90. क्योंकि सारा का उम्र 90 वर्ष की थी. द थर्ड लेटर इज द 8th लेटर इन हिज नेम. और तीसरा अक्षर वो आठवां अक्षर है. बिकॉज आइज़क वॉज द फर्स्ट चाइल्ड टू बी बॉर्न एंड टू बी सर्कमसाइज्ड ऑन द 8th डे. क्योंकि इसाक पहला पुत्र था जो जन्म लिया और आठवां दिन में उसका खतना भी किया गया. एंड द फोर्थ लेटर हैज़ द नंबर वैल्यू ऑफ 100, विच इज़ द एज ऑफ अब्राहम. और चौथा अक्षर का नंबर का मूल्य है 100, जो इब्राहिम का उम्र था. सो गॉड टुक द एज ऑफ अब्राहम, द एज ऑफ आइज़क, एंड ही टुक द सिचुएशन एंड ही चेंज्ड इट इनटू लाफ्टर, इनटू समथिंग ऑफ जॉय. तो परमेश्वर ने इब्राहिम की उम्र को, उसके परिस्थिति को लेके बदल दिया और वो एक हंसने का जैसे परिस्थिति वहाँ बन गया. सो यू डू नॉट नो व्हाट यू आर कैरिंग. तो आप यह नहीं जानते हैं कि आप क्या उठा ले रहे जा रहे हैं. गॉड टुक द लेटर्स, गॉड टुक द प्रॉब्लम एंड ही गेव देम आइज़क. परमेश्वर ने उनके समस्या को लिया और इसाक को उन्हें दिया. सो गॉड कैन यूज एनीथिंग एंड चेंज एनीथिंग इनटू अ रीजन ऑफ जॉय. परमेश्वर कोई भी ऐसा परिस्थिति को लेके वो एक आनंदित परिस्थिति में बदल सकता है. रिमेंबर देयर इज समटाइम्स मेनी स्टॉर्म रेन एंड मेनी विंड दैट कम्स इन आवर लाइफ. याद रखिए हमारे जीवन में बहुत सारे ऐसे घटनाएं तूफान आते हैं. बट गॉड कैन टेक द सेम रेन, द सेम वाटर एंड द क्लाउड्स एंड क्रिएट अ रेनबो. मगर परमेश्वर उसी जल को, बादल को लेके एक इंद्रधनुष तैयार कर सकता है. बिकॉज गॉड कैन टेक एनीथिंग एंड चेंज इट इनटू समथिंग ब्यूटीफुल. क्योंकि परमेश्वर कोई भी ऐसे वस्तु को लेके एक सुंदर वस्तु में उसको बदल सकता है. नाउ वी विल सी इन मैथ्यू 9:24, जीसस सेड अनटू देम, गिव प्लेस फॉर द मेड इज नॉट डेड बट स्लीपथ एंड दे लाफ्ड हिम टू स्कॉर्न. और मत्ती का 9वां अध्याय का 24 पद में लिखा है, तब कहा हट जाओ, लड़की मरी नहीं है पर सोती है. इस पर वे उसकी हंसी करने लगे. गॉड्स वर्ड इज सो इम्पॉसिबल एंड आउट ऑफ आवर लाइफ एंड सिचुएशन दैट वी समटाइम्स वी फील लाइक लाफिंग. परमेश्वर का वचन कभी कभी हमें लगता है कि असंभव है, ये हो नहीं सकता, इसलिए उसके वचन के ऊपर भी कभी कभी हम हंसने लगते हैं. सो गॉड्स वर्ड हैज अ कैरेक्टर दैट मेक्स अ पर्सन लाफ. परमेश्वर के वचन में ऐसे हम चित्र को पाते हैं कि एक मनुष्य को कभी हंसा भी सकता है. सो यो सो द मेड इज डेड, शी कैन नॉट बी रेज्ड बैक, बट जीसस सेज शी इज स्लीपिंग. यहाँ भी देखते हैं वो लड़की मरी है, मगर यीशु कहता है कि नहीं, वो मरी नहीं है बल्कि वो सो रही है. जस्ट लाइक फॉर सारा इट्स इम्पॉसिबल टू गिव बर्थ, बट गॉड सेज दैट शी विल गिव बर्थ. जैसा हम देखते हैं कि सारा के जीवन में कि वो जन्म देने के लिए बिल्कुल उस अवस्था में नहीं थी, मगर फिर भी परमेश्वर कहता है कि तुम जन्म दोगी. सो गॉड्स वर्ड डजंट रिक्वायर आवर सिचुएशन टू मेक इट हैपन, आवर सिचुएशन रिक्वायर्स गॉड्स वर्ड. तो परमेश्वर का कोई भी काम अगर हमारा जीवन में वो करना चाहता है तो हमारे परिस्थितियों को देख के वो नहीं करता, बल्कि हम जो भी परिस्थिति में है उस परिस्थिति के मध्य में भी वो अपना काम को सफल कर सकता है. नाउ वी विल लुक एट अनदर एग्जांपल. वी ऑल नो दैट द ज्यूज हैड अ वेरी सॉरोफुल टाइम इन द होलोकॉस्ट. अब हम देखते हैं कि बंधुआई के समय में और कठिन परिस्थिति के समय में यहूदियों को बहुत
ऐसे मुसीबतों का सामना करना पड़ा. We know that there were thousands and thousands of Jews that were killed by Hitler. हम जानते हैं कि हिटलर नामक एक व्यक्ति के द्वारे बहुत सारे यहूदियों मारे गए. At least for 7 years he tortured them and he ruled over them. लगभग 7 वर्ष तक उनको बहुत पीड़ा मिला और उनके ऊपर में वो बहुत नियम शासन भी किया. Now there came a time, it was in 14th May 1948 that Israel became a nation. अब ऐसा एक समय आया 14 मई 1948 में जब इज़राइल एक राष्ट्र बना. It was in the 5th of that day in their calendar that they became a nation. उनके कैलेंडर के हिसाब से वो 5वां दिन था जब वो एक राष्ट्र बना. Now the word for 5 is Chamisha in Hebrew. और इब्रानी में अगर 5 का मतलब हम देखते हैं तो ऐसा कहा जाता है खमीशा. But if you take those 4 letters and exchange them together, it becomes the word Shimcha. It means joy. और अगर इस 5 अक्षर को लेके उसका आप पूर्ण निर्माण अगर करते हैं तो ये और एक शब्द में बदल जाता है जिसको हम कहते हैं आनंद उठाना. So God took this 5th date and he turned it around and it was a day of joy when they became a nation. तो ये 5वां तारीख को परमेश्वर ने लेके उसे फिर से पूर्ण निर्माण किया और वे लोग एक राष्ट्र बने जिसके कारण से उनके जीवन में बहुत आनंद आया. But the fascinating thing is, if you take this word joy, Shimcha, and again switch the letters together, it becomes the word for the Messiah. मगर यह जान के बहुत आपको आश्चर्य होगा कि इसी शब्द शिमका जो आनंद को दर्शाता है, अगर फिर से इसको आप पूर्ण निर्माण करें तो और एक शब्द आता है, उसका मतलब होता है मसीहा के लिए. That is why the time when Jesus was born, it was a time of joy. इसलिए देखते हैं यीशु के जन्म के समय में भी एक आनंद का समय था. When they saw the star in the sky, they were filled with joy. जब वे लोग आसमान में उस तारे को देखे तो उनके जीवन में आनंद भर गया. So Jesus gives you joy, and that is a full form of joy. Jesus owns you. और यीशु आपको आनंद देता है और यीशु का पूरा मतलब ही यह है कि यीशु आपको अपने भीतर में और निगरानी में रखा है. So when you know Jesus owns you, you get joy. तो आप जब जानते हैं कि यीशु आपका मालिक है और आप उसके दास है तो आपको आनंद मिलता है. So when you are born in this world, you cry, but when you are born again, you laugh. देखिए जब इस जीवन में आप जन्म लेते हैं तो आप रोते हैं, मगर आपका जब नया जन्म होता है तब आप हंसते हैं. Because you cry in darkness, but you smile in light. क्योंकि अंधेरे में आप रोते हैं मगर ज्योति में आप हंसते हैं. Because when there is confusion, darkness, you do not know what to do and you cry. But when there is light, then you know and then you smile. क्योंकि अंधेरा में हमेशा जो है हम घबरा जाते हैं इसलिए हम रोते हैं, मगर ज्योति में हम सब कुछ देख पाते हैं इसलिए हम हंसते हैं. Now in ancient times, when there was a new moon and the moon was becoming new, they called it as the moon was being born again. प्राचीन समय में हम देखते हैं जब नया चांद निकलता था तो उस समय के लोग देख के कहता था कि ये एक आनंद का समय है. And when the new moon would come, the shape of the moon is like a smiling face. The new moon is like a smiling face. और अगर इस नया चांद को आप देखते हैं तो बिल्कुल एक मुस्कुराने वाला चेहरा का जैसा दिखता है. So God is going to make some of you smile and going to do a new thing in your life. तो परमेश्वर आप में से बहुत लोगों के जीवन में कुछ नया करने वाला है और आपको आनंद देने वाला है. Because when you are born again, God gives you the same light and you smile. क्योंकि आपका जब नया जन्म होता है परमेश्वर आपको वही ज्योति देता है और आप मुस्कुराने लगते हैं. And God is going to do something new in your life. और परमेश्वर आपके जीवन में कुछ नया करने वाला है. Now, many things when God does for the Jews and for Israel, it happens in the new moon. हम देखते हैं कि जब जब परमेश्वर ने कुछ नया किया और इज़राइली के लिए भी जब जब कुछ उसने नया किया
तो ये नया चांद के समय में उसने किया. Now in Genesis 8:13 it says the waters of the flood were dried up. और उत्पत्ति का आठवां अध्याय का 13वां पद में कहता है कि जो बाढ़ आई थी वहां के पानी जो है वो बिल्कुल सूख गया. And that was in the first day of the first month. और ये पहला महीना का पहला तारीख था. The time of the new moon when the moon was smiling. और यह उसी समय था जब नया चांद आया था और वो चांद मुस्कुरा रहा था. So God wants you to smile and he's definitely going to make you rejoice. तो परमेश्वर चाहता है कि आप भी हर समय मुस्कुराए और यह निश्चित है कि वो आपको आनंद देगा. In Ezra chapter 7 verse 9 and 10 verse 17, many people returned from Babylon captivity. और इज़रा की पुस्तक उसका 7वां अध्याय का 9वां पद में और 10वां अध्याय का 17 पद में देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो है बबिलोन के उस बंधुआई से छुटके आए. सो दैट वॉज द टाइम ऑल्सो ऑफ द फर्स्ट डे ऑफ द फर्स्ट मंथ. यह भी उसी समय हम देखते हैं जब पहला महीना का पहला तारीख हुआ. व्हेन देयर वॉज अ न्यू मून एंड द मून वॉज स्माइलिंग. जब एक नया चांद था और वो चांद मुस्कुरा रहा था. सो वी डू नॉट हैव टू गेट वरीड बिकॉज इन द बुक ऑफ रेवलेशन Jesus' face is shining like a sun, but he's holding the stars in his hand. तो यह हमें जानना है कि प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में यीशु का चेहरा एक सूर्य के समान चमक रहा था और उसके हाथों में तारे हैं. Because Jesus is your day and Jesus is your night. क्योंकि यीशु आपका दिन है और यीशु आपका रात है. And he owns you. और वो आपके ऊपर में हक रखता है. And so we do not have to worry. इसके लिए आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है. सो गॉड्स वर्ड इज सो ऑफ और सो ऑड दैट इट मेक्स अस लाफ. तो परमेश्वर के वचन ऐसे अजीब है जो कभी कभी हमें मुस्कुराना सिखा देता है. बिकॉज फेथ इज व्हेन यू से लाइज. विश्वास उसे कहते हैं जब हम झूठ बोलते हैं. देयर इज अ थिन गैप बिटवीन लाइज एंड स्पीकिंग इन फेथ. झूठ बोलने में और विश्वास में कोई बात कहने में एक जरा से दूरी नजर आता है. बिकॉज व्हेन यू हैव फेथ देन यू स्पीक लाइज एंड से नॉट अकॉर्डिंग टू योर सिचुएशन बट अकॉर्डिंग टू व्हाट गॉड इज स्पीकिंग टू यू. क्योंकि आपके पास अगर विश्वास है तो आप अपने परिस्थितियों के ऊपर निर्भर नहीं करके आप उन बातों को कहते हैं जो परमेश्वर आपको बोल रहा है. रिमेंबर इन द वॉल्स ऑफ जेरिको ऑल्सो इट वॉज सो क्लोजली टाइट But God said that I'm going to give you this land. देखिए यरियो के दीवार इतना मजबूत था मगर फिर भी परमेश्वर कहता है कि ये जमीन मैं तुम्हें दूंगा. So it is a matter of laughing. तो हम देखते हैं कि ये तो एक हंसने वाली बात है. But God's word is out of our situation and it looks like a joke. मगर परमेश्वर का वचन हमारे परिस्थितियों के बाहर है और कभी कभी एक मजाक जैसा हमें लगता है. सो आई वॉन्ट टू क्लोज विद दिस फुल फॉर्म एंड यू रिमेंबर दिस. द वर्ड स्माइल इज द एक्रोनिम ऑफ स्पिरिचुअल माइंडसेट इज लाइफ इटर्नल. स्माइल का जो शब्द है अगर अंग्रेजी में उसको आप देखेंगे तो उसका मतलब है आत्मिक मानसिकता भीतर जीवन के पहली में. सो व्हेन यू आर स्पिरिचुअली माइंडेड It results in eternal life or God's power in your situation. तो आपका मानसिकता अगर आत्मिक है तो परमेश्वर का सामर्थ को आपके जीवन में प्रकट करता है. So in the Bible we know in the New Testament, everybody knows that the shortest verse of the New Testament is John 11 verse 35. और आप में से कई लोग जानते हैं कि सबसे छोटा पद यूहन्ना का 11वां अध्याय का 35वां पद है. इट सेज जीसस वेप्ट. इसमें कहता है यीशु रोया. बट द एक्चुअल शॉर्टेस्ट वर्स इन द न्यू टेस्टामेंट इज नॉट जॉन 11:35. मगर असल पद जो सबसे छोटा है वो यूहन्ना 11 का 35 नहीं है. इट इज एक्चुअली 1 Thessalonians 5:16. वो असल में पहला थिस्सलुनी की पुस्तक उसका 5वां अध्याय का 16वां पद है. It says, "Rejoice forevermore." ये कहता है हमेशा आनंद उठाइए. Because John 11:35 has 16 letters in the Greek. क्योंकि
यूनानी भाषा में यूहन्ना 11 का 35वां पद जो है उसमें 16 अक्षर पाया जाता है। बट इन फर्स्ट थेसलोनियन 5:16 दे आर 14 लेटर्स। मगर पहला थिसलियों की पुस्तक उसका 5वां अध्याय का 16 पद में 13वां अक्षर है यूनानी भाषा में। सो बिकॉज जीसस वेप्ट यू विल रिजॉइस। तो क्योंकि यीशु ने रोया आप आनंद मनाएंगे। एंड मे बी दिस इज द शॉर्टेस्ट वर्स बिकॉज गॉड वांट्स यू टू रिमेंबर दिस वर्स। और यह सबसे छोटा पद इसलिए है क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि आप इसे याद रखें। समटाइम्स व्हेन यू स्माइल इट डजंट मीन दैट यू नीड टू एक्ट, इट मे बी बिकॉज यू आर स्ट्रांग। कभी कभी जब आप मुस्कुराते हैं उसका मतलब यह नहीं है कि आपको कुछ प्रकट करना है, उसका यह मतलब है कि आप मजबूत हैं। सो डोंट लेट द वर्ल्ड स्पॉइल योर स्माइल। तो आप का चेहरा के मुस्कुराहट को ऐसा ना होने दीजिए कि संसार उसे खराब कर दे। चेंज द वर्ल्ड विद योर स्माइल। मगर संसार को आप आपके मुस्कुराहट से बदल दीजिए। एंड रिमेंबर दिस वर्स रिजॉइस फॉरएवरमोर। और यह पद को याद रखिए कि हमेशा आनंद मनाइए। I want to close with a short vision which I had। एक छोटा से दृश्य से जो मैंने पाया मैं समाप्त करना चाहता हूँ। There was a vision where I saw that there were many clouds, dark clouds and lightning and storm। मैंने एक ऐसे दृश्य को देखा कि बिल्कुल जो है बादल अंधेरा था, बिजली चमक रहा था और एक तूफान था। It was a very shocking wind that was blowing। और एक अजीब किस्म का हवा बह रही थी। It was destroying everything। ये बहुत सारे चीजों को नाश कर रही थी। But in the midst of that, there was a bamboo or something, and there was a pink cloth attached to it। मगर उस तूफान के बीच में ऐसे कुछ एक बांस के जैसे में कुछ था, और उसमें जो है एक गुलाबी रंग का कपड़ा बंधा हुआ था। It was not tied to something, and there was not a clip, but it was not flying with the wind। और ऐसा लग रहा था मानो कि वो कहीं कोई क्लिप के द्वारे बंधा हुआ नहीं है या कहीं जोर से बांधा हुआ नहीं है, मगर ऐसा लग रहा कि हवा में लहर रहा है। It seemed that it will fly away by the wind। ऐसे लग रहा था कि वो कपड़ा जो है वो कहीं उड़ के चला जाएगा हवा में। But no matter how strong the wind, how strong the pressure, the cloth was still somehow on that bamboo। और चाहे जितना भी जोर से वो तूफान क्यों ना हो, मगर वो कपड़ा उस बांस के काठ में अटका हुआ था। And God told me that this is how my word is firm and established। और परमेश्वर ने उससे कहा कि मेरा वचन भी इसी प्रकार से सख्त है और मजबूत है। No matter how the wind, no matter what the pressure or the storm, but God's word is firm and established। चाहे परिस्थिति क्यों ना हो, जैसे भी आपके जीवन में तूफान क्यों ना हो, मगर उसका वचन बिल्कुल अटल है। So when you know Jesus owns you, you will have joy। तो आप जब इस बात को जान जाएंगे कि यीशु आपके ऊपर में हक रखता है, तो आप आनंद मनाएंगे। So may God bless all of you। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। We look to God and pray। हम लोग इस समय में प्रार्थना करेंगे। प्यारे पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे वचन के लिए जो आज बोया गया है। और हम धन्यवाद देते हैं कि हमारे परिस्थितियों के बीच में हम कई बार तुझे भूल जाते हैं, मगर तेरा वचन हमें बार बार स्मरण दिलाता है कि हर परिस्थितियों के मध्य में भी तू हम पे निगरानी रखता है और हमें देख रहा है। हमारे आत्मिक आंखों को खोल ताकि हम इस बात को समझ पाए और दूसरों को भी उत्साहित कर सके। जो दर्शक हमें देख रहे हैं, जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सभी को आशीष कर। यीशु के नाम से दुआ चाहते हैं।